सो है गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो फाइनली गाइज बहुत दिनों बाद आज मैं एक अनबॉक्सिंग वीडियो बना रहा हूँ, जो कि कुछ प्रॉब्लम की वजह से मैं इसके पहले वीडियो नहीं डाल पा रहा था और यूट्यूब पे कंटिन्यू नहीं हो पा रहा था। तो अभी मैं ट्राई करूँगा कि अब कंटिन्यू रहूँ। तो ये रहा डब्बा, जो पोर्ट्रॉनिक्स का 20 वाट का मैंने एक ड्रम बॉक्स मंगाया था। डब्बा तो थोड़ा पुराना लग रहा है, देखते हैं इसका क्वालिटी अंदर क्या है जो भी। तो खोलते हैं इसको, आप देखते रहिए लास्ट तक, बने रहिए हमारे साथ। तो ये कुछ इस तरह पैकिंग में है, पुराना डब्बा लग रहा है थोड़ा, कोई नहीं, इसको इग्नोर करते हैं और बॉक्स को देखते हैं वो कैसा है। तो इसको निकालते हैं बाहर। अंदर देखते हैं, ये एक टाइप सी USB 2 टाइप सी एक केबल इसके साथ है, जो कि ठीक ठाक ही है। इसको करते हैं दोनों को साइड। अब डब्बा को मीन्स बॉक्स को बाहर निकालते हैं। निकालने में थोड़ी दिक्कत हो रही, कोई नहीं। पन्नी भी फटा हुआ है, इसको भी इग्नोर करते हैं। बॉक्स की क्वालिटी तो बहुत अच्छा है, फिनिशिंग भी बहुत अच्छा है, मुझे अच्छा लगा। आप लोग कमेंट करके बताना कि आपको कैसा लगा। इसको देखते हैं चारों तरफ से, किसी साइड कोई दिक्कत या कटअप तो नहीं है। ये बिल्कुल क्लीन और मस्त है। इसको ऑन करते हैं पहले। Power on. Bluetooth mode. कनेक्ट करते हैं और इसको टेस्ट करते हैं कैसा साउंड आ रहा है इसका। तो आप बने रहिए हमारे वीडियो के लास्ट तक, और आप एक बार ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा और ये बॉक्स कैसा लगा और इसका साउंड क्वालिटी। तो ये फाइनली कनेक्ट हो गया है। अब सॉन्ग प्ले करते हैं। You are now connected. I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.